सिंध में मुमकिन सैलाब का खदशा, सिंध हुकूमत मुतहरिक हो गई। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह आज सखर बैराज और गुड्डू बैराज का दौरा करेंगे। वज़ीर आला मुख्तलिफ अजला में पश्तून का भी जायज़ा लेंगे। मज़ीद जानेंगे मुनीर साकी से। जी मुनीर, बताएगा क्या तफसीलात है सिंध में मुमकिन सैलाब के हवाले से? देखें, सिंध में मुमकिन सैलाब के खदशे के बाद सिंध हुकूमत मुतहरिक हो चुकी है। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह आज सिंध के मुख्तलिफ अजला का दौरा करेंगे, जहाँ पर सखर बैराज, गुड्डू बैराज समेत मुख्तलिफ मकामात का दौरा करेंगे। वहाँ पे ब्रीफिंग देंगे कि पानी की सतह क्या है। वज़ीर आला सिंध मुख्तलिफ बंदों के पुश्तों का भी जायजा लेंगे कि वहाँ पे किस चीज़ की ज़रूरत है। उस मौके पे वज़ीरा पहले ही मुख्तलिफ अजला का दौरा कर चुके हैं। इस वक्त सूरत ये है कि सिंध में जानवरों के लिए जानवरों की वैक्सीनेशन के लिए 300 कैंप्स कायम कर दिए हैं। पीडीएम ने कराची, जामशोरो, शक्कर गोदामों में 18 लाख मच्छरदानियां भी पहुंचा दी गई है। पीडीएम ने गोदामों में 2,67,000 टीमें भी पहुंचा दिए गए हैं। इनके 2,70,000 कंबल और दीगर सामान भी गोदामों में पहुंचा दिए गए। और सिंध आज किसी वक्त भी जो है वो कश्मीर के मकाम पर दौरा करेंगे और वहाँ पे बंदों का जायजा लेंगे। जी मुनीर साकी, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए।